अगर आपको भी काफ़ी दिनों से खांसी आ रही है, सीने में बहुत ज़्यादा बलगम जम गया है, बहुत कोशिश के बाद भी बलगम बाहर नहीं निकल रहा है, बलगम अगर निकलता है तो बहुत थोड़ा सा ही बाहर निकलता है जिसकी वजह से आपको सांस फूलती है, सीने में जो है आपको उलझन बनी हुई है, सफोकेशन होता है और काफ़ी ज़्यादा आपको जो है भारीपन भी महसूस होता है, खांसते खांसते चक्कर भी आने लगता है और पल्स बहुत तेज़ हो जाती है। तो एंटिम टार्ट 200 पावर में 5 बूंद दवा 1 चम्मच पानी में मिक्स करके दिन में 3 से 4 बार आपको लेना है। ये दवा आप जैसे ही लेना शुरू करेंगे 1 से 2 दिन के अंदर आपका जो बलगम जमा हुआ है वो धीरे धीरे बाहर निकलने लगेगा, जो सांस फूलने की समस्या है वो ठीक हो जाएगी, खांसी की समस्या है वो सही हो जाएगी और फिर जो आपको प्रॉब्लम बनी हुई है वो धीरे धीरे जो है नॉर्मल हो जाएगी।